हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम। दिस इज अमित कपूर। दोस्तों, आज मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ वीकली प्रेडिक्शन। वीक स्टार्ट हो रहा है 24th of June से 30th June 2024 तक। और मैं अपने नए व्यूवर्स को बता दूं कि मेरी प्रेडिक्शंस आपके असेंडेंस, आपके राइजिंग साइन, आपके लगन के ऊपर आधारित है। चंद्र राशि, मून साइन और आपके सन साइन से मेरी प्रेडिक्शन का कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ अपने लगन राशि यानी कि अपने असेंडेंट साइन को अपने माइंड में रखें और मेरे वीडियोस को सुने। यू विल डेफिनेटली गेट सम इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू अपकमिंग वीक एंड यू कैन मेक योर लाइफ इजी एंड बेटर थ्रू वर्शिप एंड चैंटिंग। सो लेट्स स्टार्ट एरिस असेंडेंस यानी मेष लगन। अब बात करते हैं कैप्रिकॉन की। 24 जून से 30 जून का जो टाइम है, मंडे ट्यूसडे आपके लिए चैलेंजिंग है। स्पाउस के साथ तूतू मैम है, सेपरेशन है, स्पाउस के साथ लफड़ा है, लव अफेयर है तो ब्रेकअप है। ये टाइम आपको मेंटल स्ट्रेस देगा इन द टर्म्स ऑफ योर पर्सनल लाइफ, बट प्रोफेशनली आप ग्रो करेंगे। सम स्मॉल गेन्स आर देयर और सम न्यू पार्टनर्स इन एंटर इन लाइफ और यू मे गेट सम बिग बिजनेस और यू मे गेट बिग ऑर्डर फ्रॉम मार्केट। थिंग्स विल बी परफॉर्म बियॉन्ड योर एक्सपेक्टेशंस। This is the ultimate time in the terms of your professional life. If you're willing to invest your money in stock market, you may invest on Monday, Tuesday, and your returns will be ultimate in near future. Wednesday, Thursday, you may plan some short distance journey related to your professional life, which will prove very beneficial for you, and you will meet a lot of money through journeys. You will get good support from your father and mother. You will get wonderful advice from your well-wishers and friends. Your colleagues will support you. Your seniors will appreciate your performance. Wednesday, Thursday is the biggest game changer time for you, Capricorn. You will feel relaxed, better in comforts. Things will be performed beyond your expectations. You will earn money beyond your expectations from your old investments. Friday, Saturday, there's a strong chance you may buy some ticket for foreign travels. Or if you are apply PR, you will get PR. If you apply any type of tourist visa or work visa, you will definitely get tourist visa or work visa on Friday, Saturday. There's a strong chance of settlement in foreign land. Those people who are willing to settle in foreign land on Friday, Saturday is a very positive and good time for you. This is a time when your good fortune is in your favor and your pending work will click. You need to be careful while talking with your parents on Friday, Saturday. Try to use good words and be humble and polite. Overall, this week is the biggest game changer in the terms of your professional life, in the terms of your earnings. Your wish will be fulfilled and you will enjoy multiple sources of earning. Remedy number one for Capricorn ascendance: read Goddess Kali Chalisa every night, 3 times, 5 times, 7 times minimum from Monday to Sunday. Must visit Goddess Kali temple and offer some moti chur ke laddu. Things will be performed wonderfully. And keep in touch with your family, parents. Try to give respect to your parents. The more you give respect to your parents, the more you get wonderful result from your good fortune. So overall, this is a very powerful week for you. And you should take advantage of this promising week. Capricorn, wish you all the best. So let's talk about Aquarius Ascendant Kumbh Lagan. 24th June to 30th June ka jo time hai. मंडे ट्यूसडे स्टॉक मार्केट स्पेकुलेशन से आपको गेन होगा। मंडे ट्यूसडे बिजनेस से आपकी कुछ ट्रांजैक्शंस आपको हैप्पी करेंगी। रुका हुआ पैसा था वो मिला है। अचानक से एक स्ट्रेस जो बना हुआ दिमाग से वो रिलीफ होगा। पैसे से संबंधित, काम काज से संबंधित थिंग्स विल बी परफॉर्म वंडरफुली। मंडे ट्यूसडे आपका जो हार्ड टाइम है उसमें आपको काफ़ी रिलीफ मिलने वाला है। कोई बड़ा ऑर्डर भी आपको मार्केट से मिलेगा या कुछ फॉरेन ट्रांजेक्शन्स आपकी हो सकती हैं या बिजनेस ट्रांजेक्शन्स आपकी हो सकती हैं। हेल्थ आपकी फाइन रहेगी, पॉजिटिविटी बनी रहेगी, लेकिन फादर की हेल्थ मैटर ऑफ कंसर्न रहेगी। फादर की हेल्थ पे पैसा लग सकता है, स्पाउस की हेल्थ मैटर ऑफ कंसर्न रहेगी, उस पर पैसा लग सकता है, लेकिन पैसे की आवक मंडे ट्यूसडे को बहुत अच्छी है। वेनसडे थर्सडे जो लोग अनमैरिड हैं उनके लिए रिश्ता आ सकता है, लेकिन खर्चा वेनसडे थर्सडे को स्काई हाई है। इस समय में अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर्स आपको परेशान करेंगे, मेंटल स्ट्रेस आपकी बढ़ेगी, हार्ड टाइम आपका रहेगा, स्ट्रेस एंग्जाइटी का सामना आपको करना पड़ेगा। थिंग्स आर नॉट परफॉर्मिंग वेल, यू विल बी अ पार्ट ऑफ एनी स्ट्रेस, एनी टेंशन, एनी एंग्जाइटी।
दिस होल टाइम ब्रिंग्स लॉट ऑफ कंफ्यूजन एंड सम अनबैलेंसिंग सिचुएशन. यू नीड टू परफॉर्म योर बेस्ट, बी हम्बल एंड बी पोलाइट. अपने फादर की हेल्थ का मैनेजमेंट थर्सडे को ध्यान रखें. कोई नई इन्वेस्टमेंट्स ना करें, किसी के फड्डे में टांग ना डालें, किसी जिम्मेवारी में ना फंसें. फ्राइडे सैटरडे को कोई लीगल मैटर आपको परेशान करेगा, काफ़ी पैसा खर्च होगा बीमारी तुम्हारी या लीगल मैटर पे. फ्राइडे सैटरडे को उस तरह के रिजल्ट्स आपको नहीं मिलेंगे जैसे मिलने चाहिए. बहुत हार्ड टाइम है, टफ टाइम है, खर्चों की लगाम दें. अपने फादर की हेल्थ का ध्यान रखें, मेडिकल हेल्प पे पैसा लगेगा. ये टाइम आपके लिए कुछ स्ट्रगल हैसल्स और काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग रहेगा जिसमें यू आर ट्राइंग टू परफॉर्म योर बेस्ट बट यू आर फेल टू गेटिंग रिजल्ट्स. सो बी केयरफुल एंड अलर्ट, दिस इज नॉट वेरी पॉजिटिव टाइम. स्पेशली फ्राइडे सैटरडे इज अ चैलेंजिंग पीरियड फॉर यू. रेमेडी नंबर वन फॉर एक्वेरियस असेंडेंस, मस्ट रीड गॉडेस काली चालीसा एवरी नाइट, 3 times, 5 times or 7 times मिनिमम. मस्ट विजिट गॉडेस काली टेम्पल ऑन वेनसडे एंड सैटरडे नाइट एंड ऑफर मोटी बूंदी के मोतीचूर के लड्डू, मिनिमम क्वांटिटी यू नो 1.25 kilo. रेमेडी नंबर थ्री फॉर एक्वेरियस असेंडेंस, आपके लिए 800 gram पिसा हुआ सुरमा कच्ची जमीन में दबाएं, सैटरडे वाले दिन सुबह दबाएं और सैटरडे वाले दिन क्रीमेशन ग्राउंड में जाके चैरिटी बॉक्स में चैरिटी डालकर आएं. भगवान शिव की प्रतिमा के आगे नतमस्तक हों और उसके बाद बाहर आ जाएं. अब बात करते हैं पाइसेस असेंडेंस की. मीन लगेंगी 24 जून से 30 जून की, ये प्रेडिक्शन है. मंडे ट्यूसडे आपकी हेल्थ मैटर ऑफ कंसर्न है. आपके फादर के साथ रिश्ते खराब हैं, जिद्दी बहुत ज़्यादा बन जाएंगे, स्टबर्न नेचर रहेगी, लिक्विड प्रोफाइल आपके बढ़ जाएंगे, आपको यूरिक एसिड यूरिया और आपको यू नो अपने लिक्विड प्रोफाइल की ओर आपने ध्यान देना है. और ये टाइम हार्ट से संबंधित कोई छोटी मोटी ट्रबल रह सकती है, मेंटल स्ट्रेस बढ़ेगा, एंग्जाइटी बढ़ेगी, फोबिया में चलेंगे मंडे ट्यूसडे को. कुछ नहीं भी हो रहा तो भी डर लगा हुआ है, लेन देन के मसले राइज हो रहे हैं, मेंटल स्ट्रेस बढ़ रही है, थिंग्स आर नॉट परफॉर्मिंग वेल. यू आर ट्राइंग टू परफॉर्म योर बेस्ट बट यू आर फेल टू गेटिंग रिजल्ट. दिस होल टाइम क्रिएट सम अनबैलेंसिंग सिचुएशन. यू नीड टू बी केयरफुल एंड अलर्ट, दिस इज नॉट वेरी पॉजिटिव टाइम. पाइसिस मंडे ट्यूसडे को कोई कमिटमेंट ना करें, कोई झूठ ना बोलें, कोई ठगी ना करें. किसी का पैसा देना है हाथ जोड़ के दें, नहीं है तो कोई टाइम मांगे हाथ जोड़ के. पोलाइट होके चलना है, हम्बल होके चलना है, डाउन टू अर्थ होके चलना है. गलती की है तो उस गलती को मानना है. लगन से 12th हाउस में शनि है, आप नहीं मानोगे तो शनिदेव मनवाएंगे और अगर वो अपनी मनवाने पर आ गए तो आपके ऐसी की तैसी आपकी फिरेगी. सो ओवरऑल आई डोंट वॉन्ट टू शेयर अ नेगेटिव प्रेडिक्शन विद यू. I don't want to share a negative talks with you, but you need to loyal and honest in the terms of your business, in the terms of your personal life. Wednesday, Thursday, कुछ small gains हैं, things will be performed wonderfully, but unexpected expenditures ने आपको घेरा हुआ. Legal matters, court कचहरी, health issues, hospitalization, इन चीज़ों में पैसा बड़ा खर्च हो रहा है. लेन देन वहीं के वहीं रुके हुए हैं, पैसा आ रहा है पैसा जा रहा है. अनबैलेंसिंग सिचुएशन है जॉब में, सीनियर्स आपसे डिमांड कर रहे हैं काम की, आप काम लाने में सक्षम इस समय नहीं हो, परफॉर्म करते हो लेकिन फोकस नहीं कर पा रहे हो. तो वेनसडे थर्सडे को फोकस ना हिलने दें. ये टाइम खास करके बिजनेसमैन के लिए बड़ा चैलेंजिंग रहेगा, आपकी इन्वेस्टमेंट्स आपको अच्छे रिजल्ट्स नहीं देगी. पाइसेस सेंडर्स अगर आपका है तो ये टाइम क्रूशियल रहेगा. अनबैलेंसिंग सिचुएशन रहेगी, मेंटली हराश टाइम रहेगा और बहुत ज़्यादा आर्गूमेंट्स का सामना या बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म का सामना वेडनेसडे थर्सडे को आपको अपने अपनों से, फैमिली से या आपके सीनियर से करना पड़ेगा. फ्राइडे सैटरडे आपकी खुद की हेल्थ मैटर ऑफ कंसर्न है, खर्चे का लेवल बहुत बड़ा है, फिर से लीगल मैटर कोर्ट कचहरी आप लफड़े परेशान कर रहे हैं. अगर कुछ प्लस पॉइंट है फ्राइडे सैटरडे को तो फॉरन ट्रांजेक्शन विल मेक यू हैप्पी और फॉरन फ्रेंड्स विल सपोर्ट यू और यू मे प्लान टू सेटल इन फॉरन लैंड. और इफ़ यू आर ऑलरेडी अप्लाई PR, you may get good news on Friday, Saturday related to your PR or related to your any type of foreign visa. वो Friday, Saturday को click हो जाएगा जो positivity है, या foreign import export करते हैं तो कुछ foreign transactions आपको happy करेंगी. लेकिन trust आपने Friday, Saturday को किसी पर नहीं करना, किसी पर trust करके पैसा उधारी नहीं देना. Things are not performing well. This is a challenging week for you. और positive होके चले, सुबह उठ के meditation ज़रूर करें. रेमेडी नंबर वन है मेडिटेशन करनी है. रेमेडी नंबर टू है विष्णु भगवान के आगे देसी घी का दिया जगाना है मंडे टू संडे होल वीक. रेमेडी नंबर थ्री, मीठे पीले चावल थर्सडे वाले दिन बनाकर आपने विष्णु भगवान को भोग लगा के गरीब लोगों में बांटने हैं. रेमेडी नंबर फोर आपके लिए, थर्सडे वाले दिन ही आपने हैंडीकैप लोगों को चैरिटी करनी है, हैंडीकैप इंस्टीट्यूट में कुछ डोनेशन देकर आए. रेमेडी नंबर फाइव आपके लिए, पिता के चरण स्पर्श करें, पिता का उतरा हुआ कोई गोल्ड
या कोई उनका गोल्ड का रिंग राइट हैंड के इंडेक्स फिंगर में डालें। अगर अफोर्ड करते हैं तो येलो सफ़ायर ज़रूर डालें, अदरवाइज गोल्ड का छल्ला ही अपने पिताजी का राइट हैंड के इंडेक्स फिंगर में डाल लें या उनकी चेन गले में डाल लें, उनकी ब्लेसिंग्स लें, उनकी कदर करें, उनकी बातचीत सुन के कोई भी डिसीजन बिजनेस के लें। सो स्टे कूल मैम, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो, आई एम प्रेइंग फॉर हैप्पी फ्यूचर। नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम, जय हिंद।